भारत चिकन स्नेक कॉरिडोर, जिसे हम सिलीगुड़ी कॉरिडोर के नाम से भी जानते हैं, वहां पर अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को बढ़ाने में लग चुका है, जो कि सिर्फ 24 किलोमीटर चौड़ी है। यहाँ इंडिया 3 नए मिलिट्री गैरिसन्स बना रहा है, जहाँ सोल्जर्स परमानेंटली रह पाएंगे। पहले से ही यहाँ पर 40 से 50 हजार सोल्जर्स डिप्लॉयड थे। अब उनका नंबर और भी बढ़ने वाला है, क्योंकि बांग्लादेश अपनी लाल मुनीरहाट एयरबेस के रडार्स और एयर डिफेंस सिस्टम्स को अपग्रेड कर रहा है। इंडिया का ये मूव बांग्लादेश को क्लियर मैसेज है, बाप से पंगा लेने का सोचना भी मत।